हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज बहुत दिनों के बाद मैं फिर से लेके आ चुका हूँ एक नया वीडियो आप लोगों के लिए। आप लोग देख ही सकते हैं मेरे हाथ में ये है एक नया आरसी बोर्ड। तो आज की इस वीडियो में हम इस आरसी बोर्ड को कैसे बनाते हैं वो दिखाने वाले हैं। फुल ट्यूटोरियल बताएंगे किस तरीके से एक आरसी बोर्ड को घर पर बनाना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के।
আমি আইডিয়া মতো খারাপ तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को भी एक लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, टाटा, टेक केयर।